Dear students, hello. My name is Manvendra Jeevan, and this video is for class 3rd, and the topic is tools for paintbrush. Yes, I'm discussing the basic tools of paintbrush today, and the worksheet which I given to you on 23rd April 2020 is for that, and today I am discussing about that worksheet to understanding better. There are 6 basic tools: pencil tool, eraser tool, fill with color tool, color picker, text tool, and zoom tool. Okay. Now, first tool is pencil tool. Pencil tool. The use of pencil tool is to draw freehand. After clicking on this tool, you can draw anything, any shape, any picture freehand. Okay. For this, first select pencil tool. Then after, select the color from color palette. After this, your drawing will be with that color. Suppose you choose a red pencil, means you when you will draw anything, it will draw red. Okay. Eraser, the second tool. Eraser, this will used for erase something what you had drawn earlier. Third tool is fill with color. Suppose you draw any shape, rectangle, circle, or any picture, and you want to fill any color in this shape, then first click on this tool, means fill with color. Then after, choose your color from color palette, just right side of your tool bar, and go and move your fill with color tool onto that shape and click. Now you will see that your shape will be color with that color you want. Now, fourth one is color picker. Suppose you have any picture and there is some extra color which you want to use. So first open that picture, click on this tool, color picker, and click on your shape. Now you will see that that color will be pour at that picture. Okay. Now, fifth tool is text tool. As name you familiar, means you can write anything, your name, your school name, and other things, house, St. Xavier High School, your name, your father's name, your family name. Select the color, bold, italic, all that feature will be applied to that text tool. Okay. Now, the sixth and the last tool is zoom tool. If you want to see bigger that picture or that place, just click on zoom tool and click on that portion which you want to zoom it. Okay. Thank you. Now I all translate these for those students who are poor in English. Okay. चलिए हेलो, आज मैं पेंट ब्रश के सारे टूल्स के बारे में बात करने जा रहा हूँ. बेसिकली 6 टूल्स हमारे पास हैं: पेंसिल टूल, इरेजर टूल, कलर पिकर टूल, फिल विथ कलर टूल, टेक्स्ट टूल एंड जोम टूल. ओके. पेंसिल टूल, आप पेंसिल टूल से पर क्लिक करेंगे, आपके माउस के पॉइंटर और पेंसिल जैसा निशान आ जाएगा, जिससे कि आप अपने कैनवास पर या पेपर पर किसी भी तरह की कोई भी चीज़ ड्रॉ कर पाएंगे. ओके. आप कलर चूज कर लीजिए, तो जिस कलर से आप चूज करेंगे उसी कलर से आप अपना ड्राइंग बना सकते हैं. नाउ इरेजर, इरेजर का मतलब ये होता है डिलीट करना, मिटाना. आप इरेजर टूल को पिक कीजिए, उसके बाद से अपने उस ड्राइंग में से किसी खास पार्ट को जिसको आप डिलीट करना चाहते हैं उस पर रब कीजिए, आपका वो पोर्सन डिलीट हो जाएगा. इसके लिए यूज करते हैं. फिल विथ कलर 3rd टूल है, जिसका काम होता है किसी शेप में, किसी पिक्चर में, या किसी भी ऑब्जेक्ट में अगर आप चाहते हैं कि आप अपने मन चाहे रंग को भरें,
तो फिल विथ कलर ले लीजिए, और स्टूल के राइट हैंड साइड में कलर पैलेट है, आप अपना कलर चुन लीजिए और उसके ऊपर जाके क्लिक कर दीजिए, वो सारा कलर उसमें ढके भर देगा। ओके, नाउ द फिफ्थ टूल इज कलर पिकर टूल। कलर पिकर टूल का यूज किया जाता है कि अगर आप किसी ऐसे तस्वीर को आपने देखा जिसमें कि कुछ खास तरह का कलर है और वह कलर आप अपने किसी शेप में चाहते हैं, तो सबसे पहले उस पिक्चर को आप पेंट ब्रश में ओपन कर लीजिए, उस जगह पर कलर पिकर को ऑन करके उस पर क्लिक करके उस पोर्शन पर जो कलर आप उठाना चाहते हैं उस पर जाके क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा कि आपके कलर पैलेट में वही कलर आ जाएगा जो कलर वो बना हुआ। अब वो कलर उस शेप में डालना चाहते हैं तो फिल विथ कलर लेकर के और उसको क्लिक कर दिए, तो वो वाला जो उस पिक्चर में कलर था वो वहाँ जाके चला जाएगा। ओके, टेक्स्ट टूल। टेक्स्ट टूल में आप किसी भी तरह का कोई भी टेक्स्टिंग कर सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं, स्कूल का नाम लिख सकते हैं, फादर मदर का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। आप उसमें बोल्ड इटैलिक कर सकते हैं, उस टेक्स्ट को उस कलर में यूज कर सकते हैं। तो ये टेक्स्ट से रिलेटेड सारा काम करने के लिए हम टेक्स्ट टूल का यूज़ करते हैं। और सबसे आखिरी टूल हमारे पास जूम टूल है, जिसका यूज हम किसी पोर्शन में, सपोज कि आपने कोई ऐसी तस्वीर बनाई जिसको क्या हिस्सा आप थोड़ा बड़ा देखना चाहते हैं, तो जूम टूल पर क्लिक कीजिए, उसके बाद से उस पोर्शन पर जाके क्लिक कर दीजिए, वह हिस्सा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा जिससे कि आपको ड्राइंग करने में आसानी हो। ओके, राइट स्टूडेंट, ये जो टूल्स के बारे में बात की है, 23 अप्रैल 2020 को इसी सिलसिले में मैंने वर्कशीट आप लोगों को दिया हुआ, ताकि अब इस वीडियो को देखने के बाद आपको वो सारा टॉपिक आराम से समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके, थैंक यू, स्टे होम, कहीं बाहर आप नहीं जाएंगे, घर पर रहेंगे, अपने माँ बाप का कहना मानेंगे और कोरोना से लड़ेंगे। हर 20 मिनट पर, हर एक घंटे में साबुन से हाथ धोएंगे। थैंक यू वेरी मच।